Yes, students, our today's topic is sequence and series. Now, first of all, in this lecture, we'll discuss about what do we mean by a sequence and what do you mean by a series? Now, first of all, sequence. A sequence is an arrangement of numbers in a definite order with some specific rule. We have to understand two things. First one is definite order, and next one is specific rule. Now see, let's have an example to describe this one. We have 2, 4, 6, 8, 10 and so on. Now see, in this sequence, first of all, we would check that whether it is a sequence or not. See, first, jo number aapko dikh raha hai, it would be denoted by A1, which is called first term. Here first term is equals to 2 and it is denoted by A1. In the above sequence, the second term is 4, which is generally denoted by A2. Now see, मैंने अभी आपको बोला था, for a sequence there should be a definite order as well as a specific rule. Definite order, that means 2, 4, 6, 8, 10, they are in the ascending order. ठीक है, तो पहली condition तो clear हो गई कि definite order है आपका. Next, specific rule. The first term can also be written as 2 into 1. मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ. Now, the second term is again can be written as 2 multiplied by 2. Now see, the third term. Similarly, the third term can also be denoted by A3 and it can be written as 2 into 3. जरा देखें, मैंने अभी थर्ड टर्म A3 जो है उसको लिखा था 2 into 3. Similarly, I can write A4 is equals to 8 is equals to 2 into 4. अगर मैं ऐसा इसको similarly proceed करता जाऊंगा, तो I would get nth term would be something like 2 into n, which is equals to 2n. कहने का मतलब, definite order तो था ही सही, and there is some specific rule. रूल क्या कह रहा है? रूल ये कह रहा है कि ईच टर्म कैन बी डिफाइंड एज 2n, वेयर n इज इक्वल्स टू 1 टू इनफिनिट, जो आप रखना चाहे. तो अगर ये दोनों बाउंडेशन क्लियर हो गई, दैट मींस वी कैन से दैट दिस इज अ सीक्वेंस. लेट्स चेक द अनदर एग्जांपल, 1, 4, 9, 16 and 25. इज इट अ सीक्वेंस? नाउ फॉर सीक्वेंस, फर्स्ट ऑफ ऑल, पहली चीज मैंने आपको क्या बताई थी? बोला था डेफिनेट ऑर्डर. डेफिनेट ऑर्डर है यहाँ पर, आप देखें सब असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है. सेकेंडली, मैंने आपको ये बोला था कि देयर शुड बी सम स्पेसिफिक रूल. द फर्स्ट टर्म कैन बी रिटन एज 1 square, सेकेंड टर्म कैन बी रिटन एज 2 square, द थर्ड टर्म कैन बी रिटन एज 3 square, द फोर्थ टर्म कैन बी ऑल्सो रिटन एज 4 square, and the last, fifth one, can be written as 5 square.
If we proceed it in the forward direction, we would get a specific rule for this sequence, which is nth term a n would be n square. So the both conditions, first one is for definite order, order hai, next for some specific rule bhi hai. Chalo, ek example main aapko deta hoon. मुझे लगता है आप समझ में आ गया होगा. लास्ट वी टेक अनदर एग्जाम्पल. नाउ दिस इज योर टर्न. सी वेदर इट इज अ सिक्वेंस और नॉट. हो गया. चलो देखें. इट इज अ सिक्वेंस. व्हाई इट इज अ सिक्वेंस? द टू कैन बी रिटन एज वन क्यूब प्लस वन. द नाइन कैन बी रिटन एज टू क्यूब प्लस वन. 28 कैन बी रिटन एज थ्री क्यूब प्लस वन. 64 नाउ यू कैन राइट इट एज फोर क्यूब प्लस वन. सो देर इज द ऑर्डर एज वेल एज देर इज सम स्पेसिफिक रूल. एंड द रूल इज व्हाट? दिस इज एन क्यूब प्लस वन. आई थिंक अब क्लियर हो गया होगा आप लोगों को कि सीक्वेंस होता क्या है. नाउ वी वुड सी सम क्वेश्चन व्हिच इज जनरली आस्क्ड इन एग्जामिनेशन एज क्वेश्चन नंबर वन. इफ ए एन इज इक्वल्स टू थ्री एन प्लस टू फाइंड फर्स्ट five terms. It is given that the general term a n is equals to 3 n plus 2. Now to solve this problem, first of all, given that a n is equals to 3 n plus 2. Now first five terms. First five term, that means मुझे निकालना है वैल्यू ऑफ ए वन ए टू ए थ्री ए फोर एंड ए फाइव. फॉर ए वन आई हैव टू पुट एन इज इक्वल्स टू वन इन द अबव इक्वेशन. नाउ ए वन वुड बी व्हाट? थ्री इंटू वन प्लस टू विच इज इक्वल्स टू फाइव. सिमिलरली फॉर द वैल्यू ऑफ ए टू, a2 would be 3 into 2 plus 2. That means 3 2s are 6 and 6 and 2. What? 8. Next, a3. a3 is equals to 3 into 3 plus 2. 3 3s are 9. 9 and 2, 11. Similarly, we can also get a4 is equals to 3 into 4 plus 2, which is equals to 14, and a5, which is equals to 3 into 5 plus 2, which is equals to 17. तो देखें आपने किया क्या है. आपने सिर्फ इतना सा किया है कि जहां पर n रखा हुआ था उस n को हटाते हुए आपने a1, a2, a3, a4 and a5 इन पांचों के वैल्यूज इवेल्युएट कर ली. लेट्स हैव अनदर एग्जांपल. क्वेश्चन फाइंड 18th टर्म of the sequence which is defined as a n is equals to n into n minus 3 divided by n plus 4. Now see, ये जो question है इसमें बोला है आपको 18 term निकालना है और
गिवन है ए एन इज इक्वल टू एन इंटू एन माइनस थ्री डिवाइडेड बाई एन प्लस फोर। ये जो होल एक्सप्रेशन है एन का, इट इज ओनली डिपेंडेड ऑन द वैल्यू ऑफ एन। 18th टर्म हमको निकालना है, 18th टर्म, दैट मीन्स वी हैव टू टेक एन इज इक्वल टू 18। जब मैं एन के प्लेस पे 18 रख दूंगा तो मुझे मिल जाएगा 18th टर्म। सो 18th टर्म मैंने एन के प्लेस पे 18 अगर लेफ्ट हैंड साइड में रखा है तो इक्वेशन के बैलेंसिंग के लिए मुझे राइट हैंड साइड में भी 18 पुट करना पड़ेगा। 18, 18 माइनस 3 डिवाइडेड बाय 18 प्लस 2 विच इज इक्वल टू 18 मल्टीप्लाइड बाय 15 डिवाइडेड बाय 22 एंड आई गेट ए ऑफ 18, 18th टर्म विच वुड बी 135/11। इज इट क्लियर? नाउ ये सब तो था कि सीक्वेंस होता क्या है, सीक्वेंस को कैसे हम लोग डिनोट करते हैं, कैसे उसको आइडेंटिफाई करते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस उस पे पूछे जाते हैं। नाउ वी वुड सी आवर नेक्स्ट सब टॉपिक सीरीज। If we use addition sign in between each term of a sequence, then the sequence would be considered as series. That means को समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे मैंने फर्स्टली आपको बताया था सिंपलेस्ट एग्जांपल ऑफ सीक्वेंस 2, 4, 6, 8, 10। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये एक सीक्वेंस है। अब मैंने अभी आपको डेफिनेशन में बोला है कि एडिशन साइन इन ईच टर्म, इन बिटवीन ईच टर्म, कहने का मतलब अगर मैं हर एक टर्म के बीच में एडिशन का साइन भी लगा देता हूँ तो ये जो ऊपर आपको नजर आ रहा है इसको मैं बोलूंगा सीक्वेंस, और ये जो नीचे आपने अभी एडिशन का साइन लगा के बनाया है दैट वुड बी आवर सीरीज। ठीक है, तो समझ में आ गया बेसिक डिफरेंस बिटवीन सीक्वेंस एंड सीरीज। नाउ इन आवर नेक्स्ट लेक्चर वी वुड डिस्कस अबाउट प्रोग्रेशंस। थैंक यू।